राजस्थान की सियासत में हलचल मचाने वाली नरेश मीणा की जन क्रांति यात्रा आज चौथे दिन खरखड़ा रामलोथान में पहुंचनी है। इस जन यात्रा की शुरुआत झालावाड़ से हुई थी और ये अब टोंक की ओर धीरे धीरे बढ़ रही है। कल चिपा बड़ौद में नरेश मीणा ने अपने समर्थकों से मुलाकात की और ग्रामीणों से सीधे संवाद कर उनकी समस्याएं भी सुनी। नरेश मीणा की यह यात्रा केवल एक पद यात्रा नहीं, बल्कि आगामी चुनावों को देखते हुए जन समर्थन जुटाने की रणनीति भी मानी जा रही है। खास बात यह है कि नरेश मीणा इस यात्रा में बारिश में भी नंगे पैर पैदल चलकर लोगों के बीच पहुंच रहे हैं। ये यात्रा प्रदेश की राजनीति में एक नया मोड़ ला सकती है। अब देखना यह होगा कि इस जन क्रांति यात्रा का असर कितना गहरा होता है और आने वाले चुनावों में नरेश मीणा को इसका कितना फायदा होता है।